أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، صلى على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين الحر الميامين، لا سيما بقية الله في الأرضين، واللعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصب حقوقهم وقتلتهم أجمعين من أول يوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، صدق الله العلي العظيم. اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. آج کی جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل ہوا، سورہ آل عمران کی 103 آیت نمبر 103، جس میں مشہور حکم واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، تم سب کے سب مل جل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور جدا جدا نہ ہو جاؤ. یہ حکم اتحاد اور یگانگت کا حکم اللہ نے دیا، اور اس آیت میں جو چیز سب سے اہم ہے وہ حبل اللہ، اللہ کی رسی. اللہ کی رسی کیا ہے؟ اس سلسلے میں مختلف احتمالات مفسرین نے بیان کیے، کچھ نے قرآن کہا، کچھ نے اسلام کہا، کچھ نے اہل بیت اور ائمہ طاہرین کہا. ان سب سلسلے میں تفسیر نمونہ میں بیان کیا گیا ہے کہ ممکن ہے کہ یہ تمام کی تمام تعبیرات شامل حال ہوں حبل اللہ میں، سب کے سب شامل حال ہوں، سب کے سب اس کا مصداق ہوں. لیکن علامہ زمخشری، کہ جو اہل سنت کے بڑے عالم اور مفسر ہیں، اپنی تفسیر کشاف میں یہ روایت اس سلسلے میں بیان فرماتے ہیں. فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم: فاطمہ تو مہجۃ قلبی وبعلها نور بصري وابناها ثمرة فؤادي والأئمة من ولدها أمناء ربي حبل ممدود من السماء إلى الأرض فمن اعتصم بهم تخلف عنهم فقد هوى. رسول الكريم صلى الله عليه وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے، اس کے شوہر میری آنکھوں کا نور ہیں، اس کے دونوں بچے میرے دل کا سکون میوہ دل ہیں، اور اس کی اولاد ائمہ طاہرین خدا کے امین ہیں، کہ یہ اللہ کی رسی ہیں. حبل اللہ یہ ہے جو آسمان سے زمین تک آئی ہوئی اللہ کی رسی ہے، جو انہیں تھام لے گا نجات پائے گا، اور جو انہیں چھوڑ دے گا گمراہ رہے گا. اور اسی سلسلے میں مختلف روایات مختلف مفسرین نے بیان کی ہیں. خلاصہ یہ ہے کہ حبل اللہ اہل بیت علیہ السلام کا دوسرا نام ہے، یہ ان کے مصداق ہیں. انسان نفسیاتی طور پر پریشانیوں میں، دنیا میں گم ہو کر، دنیا کی رنگینیوں کی طرف کھنچ کر، جذب ہو کر مادیات میں اپنے آپ کو پاتا ہے، غرق ہو جاتا ہے، اور جہل و نادانی کی وجہ سے مادیت کی تاریکی میں
अपने आप को डाल देता है। इस तारीकी और इस पस्ती से निकालने के लिए जिस सहारे की ज़रूरत है, एक ऐसी मजबूत रस्सी, एक ऐसे सहारे की ज़रूरत है कि जो मजबूत सहारा हो, कि जो इस तारीकी से इंसान को निकाल कर, जहालत की तारीकी से इंसान को निकाल कर मानवियत और रूहानियत के मेराज तक पहुंचा दे, रूहानियत और मानवियत के मेराज और उसके कमाल तक इंसान को पहुंचा दे। ये मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का एहसान है कि इन हस्तियों ने इस ज़िम्मेदारी को कबूल फरमाया और हमें और हर इंसान को मादियत से निकाल कर रूहानियत और मानवियत की तरफ उसे ले गए। ये हबलुल्लाह अहले बैत अलैहिस्सलाम हैं और इनसे तमस्सुक ही हबलुल्लाह को थामने का दूसरा नाम है। ये हमारी आयत की बहस थी और हमारी असल जो बहस चल रही है उस बहस में हमने अर्ज़ किया कि ग़ैबत कुबरा के असबाब के जो रवायात में हमें मिलते हैं मासूमीन अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाए हैं, उनमें से एक खौफ है, जान का खौफ, और दूसरे आजमाइश और इम्तिहान। ये आजमाइश और इम्तिहान मोमिन को, इंसान को, उसके नफ्स को पाक करती है, इसको उसके नफ्स को ताहिर और उसके नफ्स का तज़किया करती है। तो चुनांचे ये सबब आजमाइश हो, इम्तिहान का सबब बहुत अहम सबब है। ये ज़रूरी है कि इंसान पाक किया जाए, मोमिन पाक किया जाए, ताकि बुरे और अच्छे इंसान में फ़र्क पैदा हो जाए, बुरे एक तरफ हो जाएं, अच्छे इंसान दूसरी तरफ हो जाएं, और इन्हें अच्छी तरीके से छान कर, इन्हें अच्छी तरीके से जुदा करके और एक दूसरे से अलग करके अच्छों को एक तरफ कर लें और जो मुखलिस नहीं हैं उनको दूसरी तरफ रखें। तो ये जो आजमाइश है ये बहुत अहम और ज़रूरी रुकन है ग़ैबत कुबरा का। ये आजमाइश मोमिन की, अवलन मोमिन की तरबियत का ज़रिया है। इस आजमाइश के ज़रिए से इंसान, जैसे मैंने कल बतलाया कि इंसान की तरबियत इन आजमाइशों में, मुश्किलात में इंसान की तरबियत होती है। और दूसरी जानेब हमारे पास एक ऐसा दस्ता, एक ऐसा ग्रोह हमारे पास आ जाता है कि जो ग्रोह खालिस अफराद का ग्रोह है, कि जिसके सिलसिले में कल हदीस मैंने बयान की कि इन्ना साबितीना फी ज़मान ग़ैबतिही, इन्ना साबितीना अलल क़ौल बि इमामते फी ज़मान ग़ैबते लअअज़्ज़ु मिनल किबरीतिल अहमर, के जो साबित हैं अपने कौल पर, इमाम की इमामत पर साबित हैं और मुस्तहकम डटे हुए हैं उनके ग़ैबत के ज़माने में, ये वो लोग हैं कि जो बहुत कम हैं, मिन किबरीतिल अहमद अहमर, यानी बहुत ज़्यादा कम हैं। किबरीत अहमद अहमर उस सोने को कहते हैं कि जो खालिस सोना है, अज़हबुल अहमर या अज़हबुल खालिस, ये इशारा है, किनाया है कि ये कलीलुल वजूद हैं, इनका बहुत कम ऐसे अफराद हैं, यानी ऐसे अफराद बहुत ही कम हैं। इसलिए फरमाया कि इन अफराद को दूसरे अफराद से, दूसरे लोगों से जुदा करना ज़रूरी है, कि ये इमामत पर बाकी रहना ग़ैबत के ज़माने में एक बहुत अहम और एक बहुत मुश्किल काम है, कि जो हमारी ज़िम्मेदारी है ग़ैबत कुबरा में इमामत के अकीदे को अपने मज़बूत रखना, और जो मसाइल और जो आलाम हम पर इस सिलसिले में आ रहे हैं उन्हें बर्दाश्त करना, ये बहुत ज़रूरी है। चुनांचे ग़ैबत कुबरा की जो दूसरी शिर्क है, दूसरी किस्म है,
वो है आजमाइशों इम्तिहान, जिसके ज़रिए से इंसान का इंसान के नफूस पाक किए जाते हैं। ये ज़रूरी सबब है। तीसरा सबब कि जो गैबत कुबरा के सिलसिले में हमें मिलता है और अहादीस में बयान किया गया है, वो अंबियाए इलाही की सुन्नत पर, कि जो अंबियाए इलाही की सुन्नतें हैं उन सुन्नत पर इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी रखा गया है। यानी अगर अंबिया गैबत इख्तियार करते हैं तो ज़माने के इमाम को भी गैबत से दोचार किया गया। चुनांचे इस सिलसिले में छठे इमाम इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रिवायत है कि आप अपने शागिर्द और रावी सुदैर से बयान फरमाते हैं कि हमारे कायम के लिए तवील गैबत है। पूछा यबना रसूल अल्लाह, इसकी वजह क्या है, क्यों गैबत इतनी तुलानी होगी? फरमाया, अल्लाह चाहता है कि पैगंबरों की गैबतें इमाम में नीज जारी फरमाए। चुनांचे सुदैर, ज़रूरी है कि ये गैबत अपने इख्तिताम को भी पहुँचे। यानी एक वक्त वो आएगा इंशाअल्लाह कि जब ये गैबत ख़त्म हो जाएगी और ज़हूर इमाम का इंशाअल्लाह हो जाएगा। और इसी सिलसिले में जो मसाइब और आलाम गुज़रते हैं, उम्मत पर गुज़र रहे हैं, इसके सिलसिले में सूरह इंशिकाक की आयत की तरफ इशारा फरमाया, लतरकबुन्ना तबकन अन तबक, यानी अल्लाह इन्हें एक के बाद एक मुश्किल हालात से गुजारेगा ताकि वो मरहला जो आजमाइश और इम्तिहान का मरहला है वो अपने कमाल तक पहुंच जाए। तो इस सबब से, गैबत कुबरा के इस सबब को बयान करने के लिए हम चंद अंबिया की जो शबाहतें हैं इमाम ज़माना के साथ, अजल्लाहु ताला फरजो शरीफ, उनके साथ हम इसे बयान करते हैं। सबसे पहले नबी अल्लाह के नुमाइंदे के, जिनके लिए अल्लाह ने फरमाया कुरान करीम में, इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, जनाब आदम अलैहिस्सलाम अला नबीना, कि अल्लाह ने फरमाया कि मैं इस ज़मीन पर खलीफा बना रहा हूँ। तो इसी तरीके से जनाब इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ भी आदम की तरह, जनाब आदम की तरह अल्लाह के खलीफा हैं, और अल्लाह की विरासत, जो ज़मीन की विरासत है, उन्हें अता फरमाई है। चुनांचे सूरह नूर की 55 नंबर की आयत के, जिसमें अल्लाह फरमा रहा है, वअदल्लाहुल्लज़ीना आमनु मिनकुम वअमिलुस्सालिहात, के अल्लाह ने वादा किया है उन लोगों से कि जो ईमान लाए तुम में से और नेक आमाल अंजाम दिए, वादा क्या किया है, लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्द, वादा ये है कि अल्लाह फरमा रहा है ताकीद के साथ, दो मरतबा ताकीद आई है, दोहरी ताकीद है, लाम ताकीद है, और फिर उसके बाद आखिर में यस्तखलिफन्ना नून जो है, नून ताकीद है, नून सकीला, नून ताकीद है, ये दो ताकीद है, यानी का अन्नहु तीन मरतबा ताकीद की गई है, लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्ज, यानी अल्लाह का बिल्कुल डेफिनेट, बिल्कुल हतमी इरावादा ये है कि अल्लाह इन्हें इन अफराद में से, मोमिनीन और अमल सालेह करने वाले में से, करने वाले अफराद में से, लयस्तखलफन्नहुम, के अल्लाह खलीफा मुकरर करेगा फिल अर्ज, ज़मीन के अंदर, कमस्तखलफल्लदीना मिन कबलहिम, जिस तरीके से इनसे पहले जो उम्मतें गुजरी हैं उनको, उनके सालेह अफराद को अल्लाह ने ज़मीन पर खलीफा अपना बनाया। चुनांचे हम देखते हैं कि ये जिस तरीके से बयान किया गया है कि इस उम्मत में भी हम खलीफा बनाएंगे जैसे पहली उम्मतों में हमने खलीफा बनाया,
ये जब इबारत अल्लाह बयान फरमाता है कि तो इसका इशारा इस तरफ होता है कि ये सुन्नत इलाही है, ये अल्लाह की सुन्नत है जिस पर अल्लाह चल रहा है, जिस पर अल्लाह की सीरत कायम है। तो अल्लाह जब वादा करता है यकीनन अल्लाह का वादा सच्चा है। चुनांचे ये रिवायत मिलती है कि इमाम जिस वक्त जहूर फरमाएंगे, मक्के में जिस वक्त इमाम जहूर फरमाएंगे, तो अपने चेहरे पर अपने हाथ को फेरते हुए फरमाएंगे इस तरीके से, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सदकना वादा व औरसना अल-अर्ध, के हम्द है उस अल्लाह के लिए कि जिसने अपना वादा सच्चा कर दिखाया और हमें ज़मीन पर अपना वारिस करार दिया। इसी तरीके से छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहि सल्लतु वसलाम से मुफज्जल रिवायत करता है कि आपने फरमाया कि खुरूज के वक्त इमाम के सर पर अब्र का एक टुकड़ा साया फिगन होगा और मुनादी निदा करेगा कि ये मेहदी खलीफे इलाही हैं, इनकी पैरवी करो, अजल्लाहु तआला फरजहु शरीफ, इनकी पैरवी करो। तो ये यहाँ से हमें पता चलता है कि जिस तरीके से जनाबे आदम अल्लाह ने खलीफा बनाया, इसी तरीके से इमाम ज़माना अजल्लाहु तआला फरजहु शरीफ भी अल्लाह के बनाए हुए खलीफा हैं। जनाबे आदम की के सिलसिले में ये एक शबाहत। दूसरी शबाहत जो रिवायत में मिलती है वो उम्र के तूलानी होने की रिवायत है। इसी तरीके से जनाबे दूसरे पैगंबर जिनसे शबाहत है इमाम ज़माना की, वो हज़रते नूह हैं। अलबत्ता तरतीब के लिहाज से जनाबे इदरीस पहले आते हैं और फिर जनाबे नूह आते हैं, लेकिन इस वक्त मैं जनाबे नूह के सिलसिले में बयान कर रहा हूँ, चूँकि जनाबे आदम के बाद जनाबे नूह उलुल आज़म पैगंबर थे और बहुत मर्तबा इनका बुजुर्ग था, इसलिए जनाबे नूह का जिक्र किताब में जनाबे आदम के बाद था, इसलिए मैं यहाँ अर्ज़ कर रहा हूँ। जनाबे नूह शेखुल अंबिया कहलाते हैं, यानी अंबिया में सबसे ज़्यादा उम्र जनाबे नूह की थी, 2500 साल, 2500 साल जनाबे नूह ने ज़िंदगी गुजारी, और ज़माने के इमाम अजल्लाहु ताला फरजहु शरीफ अब तक तकरीबन 1186 साल के हो चुके हैं आपके उम्र मुबारक। और कब तक ये उम्र मुबारक जारी है, कब तक आप जिंदा हैं, ये अल्लाह के अलावा और कोई नहीं जानता। तो पहली शबाहत तूले उम्र में जनाबे नूह और इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ में शबाहत है। दूसरी शबाहत जो बयान की जाती है वो सफीने नूह से नजात हासिल करना है। जिस तरीके से अल्लाह ने फरमाया कि ए नूह सफीना तैयार करो, जो भी इस सफीने में सवार होगा, जो भी इस सफीने पर आ जाएगा वो नजात पा जाएगा, और जो इससे तखल्लुफ करेगा, इसमें सवार नहीं होगा, चाहे वो तुम्हारा नूह का बेटा ही क्यों ना हो, वो नजात नहीं पाएगा। चुनांचे यही सूरत हाल अहले बैत अलैहिस्सलाम की है और यही सूरत हाल इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ की है कि जो अहले बैत अलैहिस्सलाम के सिलसिले में सफीने नूह की मिसाल अल्लाह के रसूल ने दी कि मेरे अहले बैत की मिसाल सफीने नूह की है, यानी जिस तरीके से सफीने नूह में सवार होने से नजात हासिल होती है, इसी तरीके से अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतमस्सिक होने के सूरत में नजात इंसान पा जाता है, और जो उनसे तखल्लुफ करे, जो उनका दामन छोड़ दे, वो फिर गुमराह हो जाता है। ये दूसरी शबाहत जनाबे नूह के सिलसिले में। जनाबे नूह के सिलसिले में तीसरी शबाहत जो है वो जनाबे नूह को जो फरज हासिल हुआ वो बहुत उसमें ताखीर हुई। जनाबे नूह ने, मालूम है आप लोग सुनते हैं कि 300 साल जनाबे नूह ने तबलीग फरमाई, 300 साल जनाबे नूह ने तबलीग की, और 300 साल में बहुत ही चंद लोग
आप पर ईमान लाए, चंद लोग आपका साथ देने के लिए तैयार हुए। जब ये सूरत हाल जनाब नूह ने देखी तो सोचा कि काफिरों के लिए जो ईमान नहीं ला रहे हैं उनके लिए बददुआ करें। चुनांचे आपने तैयारी की, नमाज फजर के बाद नियत की कि अब मैं इन लोगों के लिए बददुआ करूंगा। जनाबे नूह फजर की नमाज अदा करके बैठे ही थे कि सातवें आसमान से एक वफ्द, एक गुरोह उतरा, तीन फरिश्तों का वफ्द पहुंचा आपके पास। उन्होंने सलाम किया और कहा कि या नबी अल्लाह, अगर आपने बददुआ की तो ज़मीन पर अल्लाह का ये पहला अजाब होगा। अल्लाह ज़मीन पर पहली मर्तबा अजाब नाजिल करेगा। चुनांचे आपने जब ये सुना तो आप मुनसरिफ हो गए। आपने कहा अच्छा, मैं बददुआ नहीं करता। चले गए वापस अपनी कौम के अंदर और दोबारा तबलीग करनी शुरू कर दी। 300 साल मजीद तबलीग फरमाई और तबलीग के नतीजे में चंद अफराद मुसलमान हुए, ईमान लाए। और फिर उसके बाद जनाबे नूह ने उनके जो कुफार थे उनके मजालिम और उनके जो दिए हुए मसाइब थे और जख्म थे उनको, उनके ऊपर बर्दाश्त किया। और बहुत ज़्यादा जब ये हद से बढ़ गए, जनाबे नूह के ऊपर बहुत ज़्यादा तबलीग के सिलसिले में रिवायात मिलती हैं कि बहुत ज़्यादा मसाइब होते थे, लोग उन्हें बहुत ज़्यादा मारते थे, पत्थर मारते थे, ऐसे इतना ज़्यादा कि रिवायत मिलती है कि 3 3 दिन आप जख्मों से बेहोश हो जाते थे और आपके जिस्म से खून जारी होता था। और फिर उसके बाद आप जिस वक्त आपकी आँख खुलती और इफाका होता तो आप दोबारा खड़े होकर अपने घर जाके गुस्ल करते और नहा धोकर दोबारा तबलीग करनी शुरू कर देते। ये इस्तेकामत जनाबे नूह अलैहिस्सलाम की थी। तो आपने ये 300 साल गुजरने के बाद फिर जब देखा कि अभी भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है कौम में, तो आपने सोचा कि इनके लिए बद्दुआ की जाए। और ये सोच के पहले फजर की नमाज के बाद बद्दुआ का इरादा किया था, दूसरी मर्तबा जोहर की नमाज के बाद बद्दुआ का इरादा किया, और इरादा करने के बाद नमाज अदा की। और नमाज अदा करने के बाद अभी बैठे ही थे बद्दुआ के लिए कि एक वफ्द छठे आसमान से फरिश्तों का एक वफ्द आया, तीन फरिश्ते उसमें थे। उन्होंने आकर कहा कि ए अल्लाह के नबी, हमें एक हाजत है, आप इसे पूरा करें। कहा कि तुम्हारी क्या हाजत है? कहा कि हम ये चाहते हैं कि आप कौम के लिए बददुआ ना करें, इसलिए कि कौम के लिए अगर आपने बददुआ की तो ये कौम के ऊपर बहुत मुश्किल वक्त होगा और बहुत ज़्यादा अजाब नाजिल होगा। अल्लाह के नबी ने ये सुना और दोबारा मुनसरिफ हो गए और कहा कि अच्छा, मैं एक और इनको मौका देता हूँ। फिर वापस कौम में गए और तबलीग शुरू की। 300 साल मजीद तबलीग की, यानी तकरीबन 900 साल आपने तबलीग की। 300 के वक्फों से 3 मरतबा 900 साल तबलीग की। और तबलीग करने के बाद फिर जब देखा कि बद से बदतर हुआ जा रहा है हाल इस कौम का, तो आपने फिर बददुआ करने की नीयत की और बददुआ अंजाम दे दी। जूं ही बददुआ की, हजरते जिब्राइल नाजिल हुए। सलाम अलैक के बाद आपने जनाबे नूह से कहा कि ए अल्लाह के नबी, आप अपनी कौम से कहें कि खजूरें खाए और खजूरों की गुठली अपने ज़मीनों में बो दें। जब वो गुठली से दरख्त पैदा होंगे और दरख्त बढ़ेंगे और दरख्त बढ़ने के बाद खजूर देंगे, फल देंगे, तो फिर या आपको फर्ज हासिल होगा। यही बात कौम से जनाबे नूह ने की। उन लोगों ने गुठलियाँ, खजूरें खाई और गुठलियाँ बो दी, गुठलियों से दरख्त निकले, दरख्त बड़े हुए और यहाँ तक के बराबर हुए। और फिर उसके बाद जनाबे नूह को इत्तला दी कि वो दरख्त बराबर हो गए हैं। कहा खजूर ले आओ, वो खजूर ला के रखे गए। जनाबे जिब्राइल नाजिल हुए, कहा कि इन खजूरों को खाने के बाद दोबारा
इनकी गुठलियों को ज़मीनों में बो दो, फिर उसके बाद आपका फ़र्ज का वक्त आएगा, तब आपको फ़र्ज हासिल होगा। जब ये सूरत हाल हुई तो कौम के बहुत से लोग, एक तिहाई रिवायत मिलती है कि एक तिहाई अफराद के जो पहले ईमान लाए थे वो दोबारा मुर्तद हो गए और वो दोबारा अपने दीन की तरफ वापस पलट गए और जनाब नूह से उन्होंने मुंह मोड़ लिया। जब ये सूरत हाल हुई तो फिर उसके बाद वो वक्त गुज़रा और गुज़रने के बाद फिर दोबारा उन गुठलियों को बोया गया और बोने के बाद जब वो दरख्त बने और दरख्त बनने के बाद फल उन्होंने दिए, वो फल दोबारा खाए गए, फिर उसके बाद कहा गया कि अब तीसरी मर्तबा फिर आप अपने कौम से कहें कि इन गुठलियों को बो दो, और जब ये गुठलियाँ इन गुठलियों से दरख्त निकलेंगे तो इन दरख्तों को बार आवर होने के बाद फिर फ़र्ज आपको हासिल हुआ होगा, आपकी कौम को फ़र्ज हासिल होगा। चुनांचे ये मुसलसल लोग शक का शिकार होते रहे और जनाब नूह को छोड़कर जाते रहे और जनाब नूह इंतज़ार करते रहे कि फ़र्ज कब हासिल होगा। यही सूरत हाल इमाम ज़माना अज़ल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के सिलसिले में मिलती है रिवायत कि इस कदर तूलानी होगी ये गैबत कि इस गैबत के दौरान बहुत से अफराद के जो पहले मुसलमान थे, मोमिन थे, शिया थे, उनके अपने ज़माने के इमाम पर उनका ईमान था, वो अपने ईमान से, अपने दीन से मुनहरिफ हो जाएंगे, अपने दीन को छोड़कर चले जाएंगे। तो वही सूरत हाल जो नबी नूह अलैहिस्सलाम की थी वही इमाम ज़माना के और इमाम ज़माना की कौम को दरपेश होगी। हम अल्लाह की बारगाह में दस्त बदुआ हैं कि परवरदिगारा हमें उस कौम में शामिल फरमा कि जो इमाम ज़माना के मानने वाले और उनका ईमान, उनकी गैबत के ज़माने में उन पर ईमान हमारा मजबूत कायम रहे और हम उनके पैरोकारों में करार पाएं। आमीन। अऊज़ु बिल्लाह मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इलाही अज़म अल बला व बरहल खफा व अनकशफ अल गिता व अनक़ता अर रजा وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البشر أو أقرب يا محمد يا علي محمد اكفياني فإنكما كافيان ونصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين.